हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ईरम वेबसाइट वर्ल्ड। कैसे हैं आप लोग? मैं ठीक नहीं हूँ, मेरी आवाज़ से पता लग रहा होगा बिकॉज मुझे बहुत कोल्ड हो रहा है कल रात से। और अनायरा को भी हो रहा है। अब ये नहीं मालूम कि मेरी वजह से को हुआ है कि अनायरा की वजह से मुझे हुआ है, बट दोनों मम्मा और बेबी दोनों को हो रहा है ना, दोनों को हो रहा है। सो इस वक्त मैंने सोचा ये चीज़ भी शेयर कर लेती हूँ आपसे। मैं अनायरा को इस वक्त दवाई वगैरह मतलब मोस्टली घर वाले तो मना करते हैं कि नहीं देनी चाहिए कोल्ड में, लेकिन अब ज़्यादा हो जाता है तो फिर हमको देना ही पड़ता है बिकॉज़ वो रात भर नहीं सो पाती है, जैसे कि आवाज़ तो जो कि नॉर्मल है, हर हर पेरेंट्स को वो यूज़ करना चाहिए जो कि न्यूली पेरेंट है, तो वो ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं। मुझे मेरी सबसे पहले मेरी एक फ्रेंड ने उसने सजेस्ट किया था, तो उसके भी बेबी को उसने बोला था आप ये चीज़ मंगा के रखो घर में तो बहुत हेल्प करेगा। फिर मैंने अपने डॉक्टर से कंसर्न किया जो अनायरा के डॉक्टर हैं, तो उन्होंने बोला अभी नहीं बिकॉज़ बहुत छोटी है, जब वो लाइक 4 to 5 मंथ क्रॉस कर लेगी तब आप ये चीज़ यूज़ कर सकते हो। उस वक्त जब मैंने उसने मुझे बताया था, सॉरी, तब ये अनायरा हमारी सिर्फ मे बी 1 मंथ की थी, तो इसलिए वो चीज़ मैंने यूज़ नहीं करी। बट अभी मैं वो चीज़ यूज़ करती हूँ जब उनको कोल्ड होता है। और ये हम अब मतलब जब तक वो बड़ी होगी तब तक भी यूज़ कर सकते हैं, इवन हम लोग भी यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल है और बहुत अच्छा, उसको बहुत फ़र्क पड़ता है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि मैं क्या यूज़ करने के लिए बोल रही हूँ। नायरा से मिलवा देती हूँ आपको। मैम जैसे कि इस वक्त मुंह में उंगली डाले हुए लेटी हैं और पूरा फोकस जो है इनके छोटे वाले चाचू की तरफ है। मस्ती जा रही है। ये देखिए गले में खराश है, क्या बता खराश है, अल्लाह जाने क्या है, नौटंकी चालू हो गई है इनकी। अब ये तो चलिए ठीक है, नायरा से मिलवा दिया है आपको। अभी देखो अभी हम जो मेडिकल ट्रीटमेंट देने वाले हैं वो शेयर कर लेती हूँ आपसे। अभी बहुत अच्छी दिख रही है ना हंसती हुई, अभी थोड़ी देर बाद रोती भी दिखाई देंगी मैडम। मुझसे अकेले नहीं होने वाला था, इसलिए मैंने मम्मी को बुलाया है कि मम्मी अनायरा को नेबुलाइज़र देंगी। ये है वो मशीन। स्टार्ट करूँ? हैंडल करना, देखो कैसे फड़फड़ाएंगी अभी मम्मा। लुक एट हर फेस। अब इसकी ना आवाज़ें शुरू हो जाएंगी। जिनके भी छोटे बेबीज़ हैं ना तो वो यूज़ कर सकते हैं, नुकसान कुछ भी नहीं है इससे, बल्कि बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, बहुत आराम मिलता है, नींद भी बहुत अच्छे से आती है फिर, क्योंकि नाक वगैरह खुल जाती है, सांस लेने में भी आसानी होती है। बट बहुत ड्रामे करती है हमारी अनायरा। गुड गर्ल अनायरा, अनायरा इज़ अ गुड गर्ल। बदतमीज बदतमीजी की हद। दही वाला दही, क्या क्या करना पड़ रहा है? दही वाला दही, दही वाला और दूध वाला बनना पड़ रहा है। दही वाला दही, खट्टा मीठा दही। अनायरा को भी दे दो, अनायरा को दे दो दही, ये मीठा वाला दही, दही वाले दही। मैं ढोलक बजा रही हूँ। दही वाला दही, अरे दही, बी सीरियस। खट्टा मीठा वाला दही, ये मेरे बच्चे को दे दो, ये अनायरा को दे दो, ये मेरी परी को दे दो दही। दही खाएंगे हम, दही। नींद आ रही है क्या? नहीं ऐसे खर रही है ना, ऐसे मुझे लगा। दही वाला दही, दही बेचने का दही, दही दही, ओ दही, ले लो दही। ये इनकी दादी का गाना है, दही ले लो दही। दही। अनायरा को तो मालूम भी नहीं है कि दही क्या होता है। अरे बाबा बाबा नो, बस हो गया ना। बाबा ब्लैक शीप, हैव यू एनी ओट्स? हाँ गाओ ना। चलो, हैव यू एनी वूल? ओके सो अल्हम्दुलिल्लाह हो गया है इनका, मतलब इनको लेबलाइज कर दिया गया है। सो अभी ठीक है मैडम। ड्रामे देखिए ड्रामे। ए छोटे बेबी किधर है? अनायरा किधर है? अनायरा डैडी कहाँ है आपके? दादी
हाँ ना, नया निकाला है ने करने वाला। कोई सोचेगा पोटी कर रही है। पोटी तो चुपई हो गई है नायरा की। क्यों? तू मेरा दिल, तू मेरी जान। इनका सारा फोकस ना आंटी की तरफ है, आंटी की तरफ। हाँ, आपको पहचान गई है ना। आंटी की तरफ फोकस। आंटी हेलो करो, हेलो हेलो करो ना, टाटा बाय बाय करते वो करो ना। अरे बाप रे, टाटा बाय बाय करो, ऐसे करो हाय टाटा। मराठी में बोलो, मराठी में, मराठी में। मराठी में टाटा ही बोलते। टाटा ही बोलते। टाटा तो मतलब जा रहे ना, अभी किसी को हाय करेंगे तो क्या बोलेंगे? कैसे बोलो? हाय बोलो, हाय। हाय म्हणजे टाटा। हाँ. बरे आहे का? चांगले आहे का? कसे आहे तुम्ही? सांगली है क्या और कैसे तुम्ही? अच्छा है। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा है। ये हमारी आंटी हैं, बेचारी बहुत मेहनत करती है। बरे आहे का? पोरी बरे आहे का? पोरी। तो अभी हम जा रहे हैं अनायरा को नहाई कराने। 3 दिन से अनायरा नहाई नहीं है बिकॉज इनको वैक्सीनेशन भी हुए थे। इनके 3 मंथ के बाद ना इनको वो टीके लगते हैं ना, पता नहीं कौन कौन से टाइप के, वो लगे नहीं थे। तो अभी 3 दिन पहले ही इनको 3 इंजेक्शन लगे हैं, 2 पैर में और 1 हाथ में, जिसकी वजह से भी बच्चा बहुत परेशान हो गया। तब आंटी कह रही है मम्मी से बात कर रहे हैं। ओए ओ मेरे चांद, छी डॉल की जान ले लो आप। गुड्डा, छोटा गुड्डा। तो चलिए फिर अनायरा को नहलाने जा रहे हैं, नहलाएंगे, धुलाएंगे, फ्रेश करेंगे, तैयार करेंगे। बिकॉज जैसे कि मैंने अभी बताया 3 दिन से वो नहाई नहीं है। नहा लेंगी, धो लेंगी तो फिर अच्छे से नींद नहीं लेंगी। फिर इंशाल्लाह आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा और ऐसी प्लीज़ प्लीज़ अनायरा के लिए बहुत सारी दुआ एंड ब्लेसिंग्स दिया करें। उनको बहुत जल्दी नज़र लगती है। दुआ करेंगे हमेशा ऐसे ही हैप्पी रहें और बस बीमार ना पड़ा करें। कैसी बात कर रही हूँ ना मैं, बच्चे बीमार तो पड़ते हैं, इवन हम लोग भी बीमार पड़ते हैं, बट फिर भी। चलिए अल्लाह हाफिज़। अनायरा ओए गोलगप्पू, ओए छोटे से गोलगप्पू। आपको सब देखना चाहते हैं, सब कहते हैं प्लीज अनायरा से मिलवाया करो, बट अनायरा के तो भाव बढ़े हुए हैं। बाप रे, हाथी के दांत ही खा लिया आपने तो ऐसे करो ये। आई लव यू अनायरा, आई लव यू। नो नो, मम्मा क्या बोल रहे हैं आपसे? मम्मा बोल रही है आई लव यू बट यू डोंट रिस्पॉन्डिंग मी, व्हाई? आई लव यू, बाय, से बाय, से टाटा एवरीवन, टाटा।